जय बोले कि सभी भाइयों, देखो ये बड़े कसाना पंकज ये सबको फेल कर रहे हैं। छोटे टाटा वाले ही छोटे सेटअप में ये होती है असली पहचान। छोटे सेटअप में ही साउंड सुनो यार, हिला रहा है बिल्कुल। ये उत्तराखंड का साउंड है, लक्ष्मी डीजे। ये कृष्णा डीजे है। वो तो टाटा वाले ने ही एस्तेसी मार रखी है। इस बार मेले में टाटा वालों का ही राज चल रहा है। सारे बड़े डीजे फेल कर रहे हैं। टाटा वालों का साउंड सुनोगे ना, सारे बड़े डीजे फेल है। छोटे साउंड में ही साउंड है बस। देखो इनके छोटे छोटे सेटअप है पर इतनी बेहतरीन साउंड है। क्लियरिटी इतनी है, बहुत ज़्यादा अच्छी क्लियरिटी है साउंड के अंदर। सारे बड़े डीजे फेल करती है। नाम ही रह गया बड़े डीजों का तो।